ये देखिए सर्दी खांसी का बहुत अच्छा जड़ी बूटी है। इसका नाम है सीज का पौधा और इसकी पत्तियां इस तरह की होती है। इसे हम लोग को तोड़ लेना है और तोड़ने के बाद हम लोग इसको देखिए दूध जो निकल रहा है ना, यही फिर रस बन जाएगा। इसको हम लोग तवे पे गरम कर लेंगे और लगभग 10 पत्तियां काफ़ी है। ये छोटे बच्चे हैं तो उसके लिए 10 पत्तियां काफ़ी है, बड़े हैं तो भी 10 पत्तियां काफ़ी है। यदि ये पौधा छोटा है, पत्तियां छोटी वाली है आपके पास, तो 12 या 14 तोड़ लें। ये देखिए इस तरह से पत्तियां तोड़ लिए। उसके बाद इसको पानी में अच्छे से धो लेना है और धोने के बाद में इसको गरम करके और पी जाना है। हल्का सा नमक डालना है, सेंधा नमक है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो कोई भी नमक चलेगा, है ना। ये देखिए ये पत्तियां हैं, इसको धो लेंगे पानी से। ये जो दूध निकल रहा है ना, ये सब ये बन जाएगा आपका मतलब कि काढ़ा बन जाएगा, उसमें तरल पदार्थ बन जाएगा। वही अच्छी है, खांसी और सर्दी को जड़ से मिटाएगा। ओके, थैंक यू फॉर व्यू। इसको गरम कर लेंगे और ये देखिए आपका इसमें दूध रहता है, तो ये गरम करने से ना इसमें इसका दूध सब ये बन गया है आपका अंदर में स्पेशल पानी के रूप में काढ़ा तैयार हो गया अंदर में। इसके अंदर जो रस बना है ना, यही आपको पिलाना है बच्चे को। ये मैं दिखाता हूँ आपको, ये ताज़ा वाला है। तो इसमें देखिए ऐसे दूध रहता है, ये दूध रहता है। ये तैयार हो चुका है, इसको इधर रख लेंगे साइड में और फिर से गर्म करेंगे। कच्चे वाले जो है ठीक, उसको ठीक है ऐसे इसको गरम कर लेंगे। सेम जब हल्का हल्का ये मुलायम हो जाए हार्ड से, तो इसको उतार लेना। देखिए मुलायम हो चुका है, तो इसको हाथ से ऐसे ऐसे करके दोनों हाथों से ऐसे इसको उगाड़ेंगे ऐसे। ऐसे करके इसमें हाथ को धो लेंगे और इस तरह से ऐसे करके उगाड़ेंगे। आप कोई दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं, लेकिन ये पुराना तरीका है। देखिए ऐसे इस तरह से ऐसे गाड़ेंगे तो रस निकलेगा, ये रस है ना। इस तरह से आपको रस निकालना है। इसमें थोड़ी सी नमक डाल देना है। सारे रस के पत्ते को गाड़ लेंगे, उसमें टाइम लगेगा। तैयार हो चुका है, गैस को बंद कर देंगे। और रोटी बनने के बाद भी आप इस पे गरम कर सकते हैं, तवा गरम ही रहता है लास्ट में। तो इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और ये तैयार हो जाएगा। देखिए इसको रख लेंगे। नमक यदि आप सेंधा डाल रहे हैं तो बहुत अच्छा है, और नहीं तो कोई भी नमक चलेगा। थोड़ा सा देखिए मैंने नमक डाल दिया है। अब सारे को गार करके रस इसमें और बच्चे को पिलाना है। कोई भी सर्दी, कैसा भी सर्दी हो, सारा सर्दी ठीक कर देगा। ये खांसी भी बच्चे का ठीक कर देगा। इस तरह से सारा रस को निकाल लिए। बड़ा पत्ता है तो 10 पत्ता लेना है, छोटा बच्चा है तो 15 पत्ता लेना है। छोटे बच्चा ज़्यादा है तो उसको चम्मच से पिला दें, है ना। हम बड़े हैं तो ऐसे डायरेक्ट पी सकते हैं, सुबह और शाम। बस सुबह शाम पीजिए। कैसा भी सर्दी हो, जुकाम हो, हर तरह का सर्दी में रामबाण इलाज है, ये आपका ठीक हो जाएगा। ये देखिए बस इस रस को इस तरह से पी जाना है ऐसे। ओके।